थ्रोट इन्फेक्शन, कफ और माइग्रेन के लिए हमारे हाथों में एक पॉइंट है। अगर आप इसको नित्य प्रति दिन में 3 टाइम करेंगे, उसको करना कैसे है, आपने ये पॉइंट देखिए, ये पॉइंट और इस साइड दोनों साइड पॉइंट है। अगर आप इनको ऐसे तेल लगा ले, कोई भी तेल, चाहे वो सरसों का तेल हो चाहे वो तिलों का तेल हो, इस पर तिलों का तेल और सरसों का तेल कोई भी तेल लगाकर आप देखें इसको ऐसे, और ये दोनों हाथों में पॉइंट है, और इनको आपने दिन में कम से कम नहीं 2 टाइम या 3 टाइम करें और 1-1 मिनट इस पॉइंट पे लगाएं तो आपकी थ्रोट इन्फेक्शन और कफ से आपको आराम मिलेगा। धन्यवाद जी।